दोस्तों अभी हम आए हुए हैं दुर्गा विहार में एसी सर्विस करने के लिए। तो यहाँ पे ये वाला एसी है स्प्लिट एसी वो जनरल का, तो हम इसको सर्विस करेंगे और फिर यहाँ का सर्विस करते हुए आपको दिखाएंगे। और इसके बाद फिर आउटडोर जो यूनिट है उसको भी सर्विस करेंगे थोड़ी देर में। पहले इसको सर्विस करने के बाद फिर आउटडोर यूनिट सर्विस करेंगे। वो डब्बे से
हैं।